नमस्ते। प्रत्येक समस्यार तीनिटी समाधान स्वीकार करिबा, परिवर्तन करिबा, नचेत संपूर्ण भावरे छाड़ी देबा। आजिर ट्रिटमेंट होची हिकअप बा हाकुड़ी आसीबा। आमे खाइला बेले साधारणतः हाकुड़ी आसी थाए, जहाँकि तंत्रे लगी थाए ता मध्य कंटिन्यूअस चली थाए। तार कारण कौन? बेसी खाईदेले हाकुड़ी आसीबो, अति इमोशनल स्ट्रेस रे आसले आसीबो, बा क्लाइमेट जेतले चेंज हुए सेते बेले मध्य एई हाकुड़ी भी आसी थाए। ताको किपरि ट्रीटमेंट करिबा देखंतु। मु देखंतु मझी आंगुठी रे ग्रीन कलर लगाउची। এই कलर ट्रीटमेंट रे केमिति आमे भल करिबा। এই कलर पेन सब घर मानकर थिबो, एकु लगेला परे ठीक 20 मिनिट परे आपण करे एई हाकुड़ीटी बंद हो जीवो। देखंतु लगेले एठी ब्लैक कलर लगेली, दी हाथ रे ब्लैक कलर लगेई परिबे। Please like, share and subscribe.